ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਥੀ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਸਮਾਂ ਕੱਢਿਆ ਸਭ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਇਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਰਦਾਰ ਮਾਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕੰਗ ਜੀ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਅਤੇ ਮੀਡੀਆ ਟੀਮ ਤੋਂ ਦਿਗਵਿਜੇ ਧੰਜੂ ਜੀ। ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮੰਤਰੀ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਨੇ ਕੁਝ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ। ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਤਰ ਵੀ ਭੇਜੇ ਸੀਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਅਸਲੀ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮਾਫੀਆ ਬਾਰੇ ਜਿਹਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੀ ਲੁੱਟ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪੱਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਨੇਕਾਂ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਬੂਤ ਵੀ ਭੇਜੇ ਗਏ। ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਸੀ ਕਿ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਜ਼ਰੂਰ ਉਸ ਮਾਫੀਆ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨਗੇ, ਪਰ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਨੇ ਉਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਗਣਾਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮਾਫੀਆ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਅਤੇ ਅਕਾਲੀਆਂ ਦਾ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮਾਫੀਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਜਿਹਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੀ ਲੁੱਟ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦਾ ਐਲਾਨ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਆਪਣੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਚਲਾਣ ਕੀਤੇ ਨੇ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡਾਂ ਤੋਂ ਖੋਖੇ ਵਗੈਰਾ ਚੁਕਵਾਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਗਿਣਵਾਇਆ ਔਰ ਨਾਲ ਹੀ ਕੁਝ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜੋ ਧਾਂਦਲੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਜਿਹਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਛਤਾਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖੁਲਾਸਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਐਡਮਿਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 258 ਬੱਸਾਂ 258 ਬੱਸਿਸ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਇੰਪਾਊਂਡ ਕੀਤੀਆਂ ਔਰ 258 ਬੱਸਿਸ ਇਲੀਗਲ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਕਿ ਰੋਜ਼ ਦਾ 53 ਲੱਖ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਨੂੰ ਦਾ ਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਛਲੇ 15 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੀਬ 3000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਬੱਸਾਂ ਨਾ ਚੱਲਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਇਹ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮੰਨਦੇ ਹੈ ਕਿ 258 ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ 3000 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ 'ਚ ਆ ਸਕਦਾ ਸੀ 15 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਬੱਸਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨਜਾਇਜ਼ ਪਰਮਿਟ ਰੱਦ ਕਰਨ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨਜਾਇਜ਼ ਪਰਮਿਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਗੁਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ ਜੇ 5000 ਵਾਧੇ ਵੀ ਪਰਮਿਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੋਏ ਹੈ, ਅਸਲੀ ਅੰਕੜੇ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ 5000 ਵਾਧਿਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਜੇ ਕਰੀਬ 1000 ਬੱਸਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰ ਦੇਣ, ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ 3000 ਕਰੋੜ ਹੈ ਇਹ 15000 ਕਰੋੜ 'ਤੇ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਇਹ 15000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਘੁਟਾਲਾ ਅਕਾਲੀਆਂ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਿਛਲੇ 15 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 15000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਡਾਕਾ ਮਾਰਿਆ, ਔਰ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਪਰ ਡਾਕਾ ਵੱਜਿਆ ਉਹਦਾ ਅੱਜ ਖੁਦ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਐਡਮਿਟ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। 3000 ਕਰੋੜ ਦੀ ਗੱਲ ਉਹ ਐਡਮਿਟ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਪਰ ਐਡਮਿਟ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਕੋਈ ਐਲਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ 3000 ਕਰੋੜ ਚਲਾ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਕੌਣ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸ 'ਤੇ ਹੋਣੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਵੱਜ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਉਹ ਠੱਗੀ ਅਕਾਲੀ ਕਾਂਗਰਸ ਹੀ ਮਾਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਪਰ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀ ਕੀਤੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ 4.5 ਸਾਲ ਰਾਜ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵੀ ਮੈਂ ਪਛਤਾਪ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ ਜਿਹੜੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦੇ ਮੰਤਰੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੈਡਮ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਜੀ ਨੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੈਡਮ ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ ਜੀ ਨੇ, ਉਹ ਅੱਜ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਤਰੀ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਮੰਤਰੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਇਸ ਮਾਫੀਏ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰੇ ਆਪਣੇ ਮੰਤਰੀ ਮੰਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿਉਂ ਲਿਆ ਹੋਇਆ? ਮੈਡਮ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ, ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਖਾਸਮ ਖਾਸ ਮੰਤਰੀ ਨੇ, ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਮੈਡਮ ਅਰੁਣਾ ਚੌਧਰੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਚੰਨੀ ਜੀ ਆਪ ਸਟੇਜਾਂ ਤੋਂ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਨੇ, ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋਵੇਂ ਮੰਤਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਮੰਤਰੀ ਮੰਡਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਲਿਆ ਗਿਆ? ਔਰ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਦੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਮੰਨਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕੀ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵੇਂ ਮੰਤਰੀਆਂ ਦੇ ਅਸਤੀਫੇ ਲੈਣਗੇ? ਕੀ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਜੀ ਇਸ ਜੋ 4.5 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੁੱਟ
जारी रही है इहदे इस संबंधी 15 साल की लुट संबंधी कोई FIR दर्ज करवाणगे कोई परचा दर्ज करवाणगे जे किसी के घर के विच कोई चोरी हो जाए तो सिर्फ ये ऐलान करना प्राप्ति नहीं हुंदी कि साडे घर च चोरी हो गई है उस चोरी का कोई कार्रवाई भी करानी हुंदी है चोर नूं फड़ना भी हुंदा राजा वड़िंग साहब ये हजारां करोड़ की ठगी का पंजाबियों नूं पता है ये दसना थोड़ी कोई प्राप्ति नहीं है तुसीं ये दसो कि तुसीं कार्रवाई की कर रहे हो उन्हां तमाम जिम्मेवार अफसरां दे उपर और सियासी लीडरां दे उपर इन्हां मंत्रियां दे उपर कि तुसीं अज ही इन्हां दे उपर परचा दर्ज करवा रहे हो कि इन्हां तों अज ही अस्तीफे दवा रहे हैं मंत्री मंडल दे विचों जेकर तुसीं इह कार्रवाई करना चाहते हैं फिर तां जिहड़ा तुसीं कहिंदे जदों तुसीं विभाग लिया सी वड़िंग साहब तुसीं इह कहा सी कि असीं मैनूं उह विभाग चाहीदा जिहदे नाल सवाद आ जाए अज ये अंकड़ियां दा खेल खेल के शायद पंजाबियों के नाल तुहानूं सवाद आ रहा होवे पर पंजाब नूं सवाद उदों आना जदों असली माफिए ते कार्रवाई होनी है और तुहानूं लिस्टां पहलां भी भेज चुके हैं अज तुहानूं फिर मीडिया के राहीं दिखा रहे हैं आ ऑर्बिट के परमिट है क्योंकि मैं दस देना चाहना कि जिहड़ा ये परमिटां दे विच जिहड़े नजायज़ वाधे आ उह क्यों होए उह इस करके होए क्योंकि 1990 तों एक कानून सी कि पंजाब दे विच प्राइवेट और सरकारी बसां दे जिहड़े परमिट है वह 50-50 दी प्रतिशत दी रेशो दे नाल देने है जदों कांग्रसियां और अकालियां ने देखिया कि असी कानून तो बाहर जाके रेशो तो ज़्यादा परमिट नहीं लै सकते फिर उन्होंने नवी स्कीम कर ली कि असी नवे परमिट तो लै नहीं सकते पुराणियां दे विच ही इन्ने क वाधे कर लीए कि साडी जिहड़ी नवियां की कमी पूरी हो जाए वो तो कितें उपर हो जाए और आही तुसीं आप सारे समझ सकते हैं एक ऑर्बिट बस का परमिट है ये मुकसर साहिब तो मलौट का परमिट सी 32 किलोमीटर का हुण नवा परमिट तो जारी नहीं हो सकता सीगा और इहदे च करीब 5 वार वाधे करके ये परमिट 32 किलोमीटर तो वधा के 147 किलोमीटर तक कर दिता गया और जिहड़ा ये बाघा पुराणा तक पहुँच गया इसे तरह होर अजिहे परमिट ऑर्बिट बस के भी है जिदे विच 10-10 वार वाधे हुए ऑर्बिट तो बिना आ न्यू दीप बस के परमिट है न्यू दीप का एक परमिट सीगा जैतों तो गिदड़वाहा एक ट्रिप सीगा इहनू वधा के ट्रिप भी वधाते किलोमीटर भी वधाते 50 किलोमीटर तो वधा के 328 किलोमीटर कर दिता गया इस तरह प्रिंस हाईवेज के ऐसे परमिट है जिहड़े 23 किलोमीटर तो वध के 99 किलोमीटर तक हो गए 22 किलोमीटर तो वध के 99 किलोमीटर तक हो गए ताज ट्रैवल जिहदा नाम अज राजा वड़िंग साहब ने आप लिया ताज ट्रैवल के ऐसे परमिट है जिहड़े 30 किलोमीटर तो वध के 83 किलोमीटर तक हो गए और राजधानी के ऐसे परमिट है जिन्हां दे रोज दे किलोमीटर 46 किलोमीटर तो वध के 330 किलोमीटर तक हो गए जिहड़ा गढ़ शंकर तो मौजोवाल तक का परमिट सीगा उहदे जिहड़े रोज के 46 किलोमीटर का सी उह वध के 330 किलोमीटर तक पहुँच गया पर साडे वल्लों बार बार सबूत भेजण दे बावजूद अज तक अज दी प्रैस कॉन्फ्रेंस दे विच भी राजा वड़िंग साहब ने इन्हां दे उपर कार्रवाई करन दा ऐलान कोई नहीं कीता और कार्रवाई करन दा ऐलान इस करके नहीं किया जा रहा क्योंकि ये परमिट जिहड़े अकालियां दे और कांग्रसियां दे दोवें आगुआं दे परमिट ने राजा वड़िंग साहब ने टैक्स की रिकवरी की गल की है साडा यह भी सवाल है कि यह भी दस दौ कि जिहड़ियां कांग्रसियां दीआं ट्रांसपोर्टां है कांग्रसियां दीआं ट्रांसपोर्ट फर्मां है करतार बस ग्रीन रोडवेज रघुराज उन्हां दे किन्ने किन्ने जिहड़े टैक्स के बकाए तुहाडे वल खड़े है उन्हां दे की इन्हां कांग्रसियां दीआं फर्मां दे करोड़ां रुपये के टैक्स के बकाए तुहाडे वल खड़े नहीं है तुसीं सिर्फ अंकड़ियां दा खेड खेल के जिहड़ा पंजाब दे लोकां नूं गुमराह नहीं कर सकते असल दे विच जे कार्रवाई करनी है तो इस माफिए ते FIR दर्ज करनी पैनी है मैं सत्कारयोग मीडिया के राही ये गल भी पंजाब दे लोकां सामने रखना चाहना कि जिहड़े नजायज़ वाधे वाले परमिट है इन्हां नूं रद्द करन दे हुक्म माणयोग पंजाब अते हरियाणा हाई कोर्ट ने 2012 दे विच कर दित्ते सीगे 2012 दे विच नाल ही ये भी हुक्म हो गए सी कि ये जिहड़े परमिट है हुण रिन्यू नहीं होने चाहिए पर 2012 तो लैके अज तक ना तो वह बसा चलनिया बंद हुई ना टाइम टेबलों चो उन्हां दे जिहड़े रूट है वह कढ़े गए अज तक वह बसा उस तरह चल रही पौने 5 साल कांग्रेस की सरकार नूं हो गए ये भी वह परमिट उस तरह रिन्यू होंदे रहे हैं ये भी वह परमिट उस तरह चलते रहे हैं और कानून का इन्ना कानून के नाल कांग्रसियां ने और अकालिया ने इन्ना गंदा जिहड़ा खेल है वह खेडिया कि जो माणयोग हाई कोर्ट ने उस जजमेंट के 2012 वाली दे विच लिखा सीगा उहदे वल सारे पंजाब नूं ध्यान देना चाहिए फिर तुहानूं समझ आ जाएगी कि पंजाब के खजाने नूं इन्हां ने मुठियां भर के नहीं सगो किलोमीटरां दे विच लुटिया माणयोग हाई कोर्ट ने उस जजमेंट दे विच स्पष्ट तौर पर लिखा कि ये जिहड़े परमिटां दे वाधे हुए ने
ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਪਰਮਿਟ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਦਿਖਾਵੇ ਦੇ ਪਰਮਿਟ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ। ਇਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟਰ ਇੰਨਾ ਫਾਇਦਾ ਲੈ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਦੇ ਪਰਮਿਟ ਸਿਰਫ ਦਿਖਾਵੇ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਰਹਿ ਜਾਣਗੇ। ਉਸ ਜੱਜਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਵਾਧਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਰੂਟ ਹੈ ਉਹ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟਰ ਕਵਰ ਕਰਕੇ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਣਗੇ। ਔਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ उस जजमेंट के वो लिखी गई है, वह कहते कि माननीय हाई कोर्ट ने कहा कि इन्होंने वाध्या के नाल जड़ा ये वाधे कम करनगे सिंगल हैंडली थ्रो द ट्रांसपोर्ट बिजनेस टू द डेज ऑफ डेस्पोटिक फ्यूडलिज्म ऑफ द प्री कॉन्स्टिट्यूशनल एरा। वो कहते माननीय हाई कोर्ट ने लिखा कि जिस तरीके दे नाल ये वाधे किए गए ने जिहड़े कि अकालियां और कांग्रसियां दीआं बसां ने ये आजादी तो पहलां वाली गुलामी दे विच पंजाब नूं लै जाणगे। इस कदर पंजाब रोडवेज नूं खत्म इन्हां वाधिआं दे नाल कीता गया। पर इह सब दे बावजूद इह सारीआं जजमेंट्स इह सारे सबूत राजा वड़िंग जी दे कोल पजाण दे बावजूद भी इन्हां दे उपर अज भी उन्हां ने कोई कार्रवाई का ऐलान नहीं किया, सगों अंकड़े दसे ने चोरी के थोड़े जे अंकड़े दसे ने वो जी 3000 करोड़ की चोरी है। जेकर ये परमिट भी रद्द कर दिते जान वो फिर 15000 करोड़ की बनती है। और साड़ी मंग ये है राजा वड़िंग जी तो कि तुसी महकमा एक कह के लिया सी कि स्वाद मैं लियाऊंगा, स्वाद आ जाए। स्वाद उदों आना जदों तुसी जिहड़े अपनी सरकार दे विच दोवें मंत्री रहे ने उन्हां दे अस्तीफे दवाओ, परचा दर्ज करो, बिच अपने अपने मंत्रियों से अपने उन्होंने सियासी लोगों से जिन्होंने थोड़े सियासी लीडर ने अपने परमिटां वाधे कराए ने जिम्मेवार अफसर से जिम्मेवार अकाली लीडर से सारिया FIR दर्ज करके पंजाब के इस एक एक पैसे की रिकवरी करो वड़िंग साहब, फिर स्वाद आएगा। अंकड़िया के खेल के नाल जिहड़ा ना तो पंजाब का फायदा होना ना किसी को स्वाद आना। अंकड़े 2017 वाले इलेक्शन तो पहला भी प्रेजेंट होंदे रहे हैं, आम आदमी पार्टी भी करती रही है। तमाम जिहड़े ट्रांसपोर्टर है वह भी वक् वक् पटीशन के माननीय हाई कोर्ट के जाते रहे हैं, असी भी रेज करते रहे हैं। इतों तक कि कांग्रेस पार्टी आप रेज करती रही है कि यह नजायज वाधे हुए ने 2017 दीआं चोणां तो पहलां, पर जदों चोणां हो गईआं सरकार बन गई उदों इन्हां ने बोलना बंद करता। हुण जदों फिर चोणां दा वरा आ गया हुण इह नवीं नीति इन्हां ने बना ली कि लुट्टो ते चेहरा बदलो, चेहरे बदल ले रहे पर कार्रवाई कोई नहीं हो रही। मैं तुहानूं स्पष्ट दस चुक्या कार्रवाई इस करके नहीं हो रही क्योंकि 15 साल के जो कार्रवाई होनी है तो पंजाब नूं कांग्रसियां और अकालियां ने रल के लुटिया। इहदे च कांग्रसी जिहड़े आ उह बराबर दे जिम्मेवार है, उन्हां दे उपर बराबर दी कार्रवाई होनी है, इस करके कार्रवाई नहीं हो रही। यह कार्रवाई कांग्रसी और अकाली कर ही नहीं सकते क्योंकि ये सारे इस लुट दे विच आप भागीदार ने। हो सकता मेरे वास्ते असैस करना मुश्किल हुंदा कि इन्हां वाधियां दा 5000 वाधियां दा किन्ना कमालिया बनता, पर वो अज राजा वड़िंग साहब का अपना एडमिशन आ गया उन्हां दा कि उन्होंने दसिया कि 258 बसा उन्होंने अपाउंट कीतिया ने। जो 258 बसा के नाल वो कहते कि 53 लाख रुपया रोज का फायदा हो गया और उन्होंने अपनी कैलकुलेशन है कि 15 साल के जी गिनती है रेवन्यू की वह करीब 3000 करोड़ बनती है। सो जेकर ये जो नजायज़ परमिट है वाधे वाले ये भी रद्द करके इन बसों को भी घर खड़ा दिता जाए तो यह 5 गुणा हो जाएगा। तो यह जी जो रेवन्यू है जो रिकवर करने वाला पिछले 15 साल का वो 15000 करोड़ के करीब बनता, तो हो सकता जो डूंघाई तक जांच हो इस तो भी वध चलिया जाए। पर ये बहुत सख्त कार्रवाई की लड़ है क्योंकि ये रेवन्यू की लुट भी हुई है, रोडवेज में भी खत्म किया गया, बेरोजगारों के हकों पर भी डाका वज्या। जी सब तो बड़ी गल है कि माननयोग हाई कोर्ट के हुक्मां दा भी मजाक उड़ाया गया। माननयोग हाई कोर्ट दे एडे सख्त और एडे डिटेल्ड हुक्म होने दे बावजूद उन्हां उत्ते एक पैसे की 1% कार्रवाई भी नहीं की गई। दो तरह दीआं कार्रवाइयां अड्ड अड्ड ने, जिहड़े डिफाल्टरां दी गल कर रहे ने उहनां दी गल कर रहे ने जिन्हां दे टैक्स पेंडिंग ने।
वह तो होनी होनी चाहिए है। साडा तो यह भी कहना कि जी टैक्स पेंडिंग तुहाडे अपने मैं बसों के नाम ले है, करतार बस, ग्रीन रोडवेज, रघुराज बस, ये तुहाडे अपने कांग्रसी दीआं बसां ने, इन्हां दे भी टैक्स पेंडिंग ने, इन्हां दे इन्हां दा अज तक नाम क्यों नहीं आया, इन्हां ते कार्रवाई क्यों नहीं की, ये तो होनी होनी चाहिए है टैक्स के डिफाल्टरां दे उपर। उहदे नाल जिहड़ा टैक्स के डिफाल्टरां तों भी वड्डा डाका पंजाब रोडवेज ते और पंजाब दे खजाने ते वज्जिआ, उह नजायज़ परमिटां वाला वज्जिआ, क्योंकि नजायज़ परमिट भी दो तीन तरह के ने, एक तो जिन्हां दा मैं तुहानूं आ लिस्टां भेजियां दसियां जिन्हां दे विच नजायज़ वाधे किए गए ने, नजायज़ वाधियां तो बिना एक होर भी नजायज़ परमिट ने जिहड़े कि जिहड़ियां प्राइवेट बसां नूं नजायज़ तौर ते पंजाब तो चंडीगढ़ आने की मंजूरी दी गई, वह भी ये शामिल ने। ये कुछ होर ऐसे परमिट ने जिहड़े इंटरस्टेट ने, एक बड़ी दिलचस्प गल है, हिंदी फिल्मों वांगू कानून के नाल खेड खेडिया, एक बड़ी दिलचस्प गल है कि एक माणयोग सुप्रीम कोर्ट तक का फैसला आ गया, कुछ जिहड़े इंटरस्टेट परमिट सीगे वह रद्द कर दिए गए, पर वह इंटरस्टेट परमिट रद्द करन तों बाद दोबारा 2011 दे विच इन्हां ने एक ऐसी स्कीम बनाती है अपनी जिहड़ी ट्रांसपोर्ट स्कीम है, उहदे विच सुप्रीम कोर्ट वालों रद्द किए परमिटा भी दोबारा वैलिड कर दिता गया, जिदे बारे माणयोग हाई कोर्ट ने 2012 के दोबारा फिर तो लिखा कि यह तो जिहड़े सुप्रीम कोर्ट वालों रद्द किए परमिट है उन्होंने अपनी स्कीम के वैलिडेट दुबारे नहीं कर सकते। इस कदर कानून के नाल पंजाब के अकाली कांग्रसियों के ट्रांसपोर्ट माफिया ने खेडिया। दिल्ली तक बसा उदों जांदियां ने जदों पंजाब तो चलदियां ने, माफिया कित्थों बनाया गया, माफिया बनाया कांग्रसियां अकालियां ने आप है पंजाब दे विच, नजायज़ परमिट आप दिते ने, दिल्ली तक दे परमिट आप दिते ने, ते कसूर केजरीवाल साहब दा कढ रहे ने, कसूर आम आदमी पार्टी दा कढ रहे ने। एक आम समझ वाला व्यक्ति भी इस गल नूं समझ सकदा कि दिल्ली तक बसा उड़ के तां नहीं पहुंचदियां, पंजाब तो परमिट लैके राजा वड़िंग साहब के महकमे तो परमिट लैके दिल्ली बसा पहुंचदियां ने ना, असीं तां कहिंदे आ तुहानूं सबूत दे रहे हैं कि तुसीं दिल्ली तक पुज्जणे ना दिओ, जिहड़ियां नजायज़ परमिट वालियां बसां ने इन्हां नूं इत्थे क्यों नहीं रद्द करदे, और जिहड़ियां लोकां ने नजायज़ परमिट सियासी लोकां ने अफसरां दे कोलों करवाए ने उन्हां दे उपर परचा दर्ज क्यों नहीं करदे, उन्हां अफसरां दे परचा दर्ज क्यों नहीं करदे, जदों पंजाब दे विच ही रद्द हो जाणगे उह बसां दिल्ली किवें पहुंचणगियां। इक ट्वीट दी गेम चल रही है, तुसीं ट्वीट करदे हो राजा वड़िंग नूं ਇੰਨੇ ਪਰਮਿਟ ਨਜਾਇਜ਼ ਨੇ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਟਵੀਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਦੇ ਲਈ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਦਿੱਲੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੱਕ ਜਾਣ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਕੀਮਤ ਚੁਕਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਦਿੱਲੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੋਂ ਬੱਸ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਔਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਨਾਤਾ ਇੱਕ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਜੁੜਦਾ। ਦੇਖੋ ਟਵੀਟ ਦੀ ਗੇਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਿੰਡ 'ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਚਿੱਠੀ ਪੱਤਰ 'ਚ ਯਕੀਨ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਟਵਿੱਟਰ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਐਕਟਿਵ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਟਵੀਟ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਸੁਣ ਲੈਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਟਵੀਟ 'ਤੇ ਹੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈਣ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਪ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਪਤਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਟਵੀਟ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਟਵੀਟ 'ਤੇ ਸੁਣ ਲੈਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਵੀ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੀ ਬੇਨਤੀ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿ ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੋ, ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਜਦੋਂ ਮਹਿਕਮਾ ਲਿਆ ਬੜੀਆਂ ਆਸਾਂ ਹੋਈਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਕੇ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸਵਾਦ ਲਿਆ ਦੂੰਗਾ, ਸਵਾਦ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਾ ਮਹਿਕਮਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਵਾਦ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਸੀ ਜੇ ਮਾਫੀਆ ਦੇ ਗਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪਰਚਾ ਦਰਜ ਕਰਦੇ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਰਿਪੀਟ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਬੱਸਾਂ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਦੀਆਂ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਇੰਟਰਸਟੇਟ ਪਰਮਿਟ ਸੀਗੇ ਮਾਣਯੋਗ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਰੱਦ ਹੋ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮਹਿਕਮਾ ਚਲਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੋ, ਦਿੱਲੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਗੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲੋ। ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਨੂੰ ਏਅਰਪੋਰਟ ਜਾਣ ਦੀ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦਿੱਲੀ ਸਰਕਾਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੇ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਦੀ ਕਿਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਿਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਰੱਦ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸਣ ਜਿਹੜੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਅਥਾਰਟੀ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਤੱਕ ਸਰਕਾਰੀ ਬੱਸਾਂ ਨੂੰ ਲਿਜਾਣ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਲੈਣ ਲਈ ਜੋ ਵੀ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਹੈ ਉਹ ਫੋਲੋ ਕਰਨ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਔਰ ਵੈਸੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਮਾਫੀਆ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੋਗੇ, ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਪਰਮਿਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੋਗੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆਪਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਇੱਕ ਹੀ ਬਚਣੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰੀ ਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਉਸ ਮਾਫੀਆ ਨੂੰ ਚਲਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਆਨੇ ਬਹਾਨੇ ਆ ਉਹ ਦੂਜੇ ਸੂਬਿਆਂ 'ਤੇ ਮੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਦਕਿ ਹਥਿਆਰ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਪੈਨ ਚਲਾਓ, ਆਪਣਾ ਪੈਨ ਚਲਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਪਰਮਿਟਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰੱਦ ਕਰ ਦੋਗੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਨੂੰ, ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪੁੱਜਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਸੁਣੋ, ਹਾਂਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਲ ਆ ਗਿਆ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹੇ ਚਾਰ ਵਾਰ ਲੈਟਰ ਭੇਜੀ ਹੋਵੇ
चाहे 6 बार लैटर भेजी हो। सुनो जी बेनती, एक जो ट्रांसपोर्ट का कानून है, ट्रांसपोर्ट के कानून के एक सेंट्रल एक्ट है, सेंट्रल एक्ट के तहत जारिया स्टेट्स है चाहे सारिया यूटीज़ है वो अपने कानून बना दिया ने, अपन ट्रांसपोर्ट स्कीम्स बना दिया ने। उस ट्रांसपोर्ट स्कीम के ना के तहत पंजाब सरकार के बसों के लिए जो पंजाब सरकार है वो प्रॉपर प्रोसीजर फॉलो करके अपना परमिट अप्लाई कर सकती है। वो जरूर मिलूंगा जेकर मेरी मेरा जेकर बस का परमिट लेना पॉलिटिकल स्टेटमेंटा नहीं मिलता होंगे, प्रॉपर प्रोसीजर है, प्रॉपर कानून है, प्रॉपर स्कीम है, उसके तहत जेकर परमिट तुसी कहते कि 4 बार लैटर लिख चुके हैं इन्ने पुराने, जेकर इन्हों कोई लॉ वायलेट होकर नहीं परमिट मिल रहा तो अज तक इन्हों को भी लीगल रेमेडीज सीगियां अवेल करने के लिए यह गल्लां कर रहे हैं सिर्फ पोलीटिकल स्टेटमेंट्स है। एज पर लॉ इन्होंने सरकारी बसों उत्थे तक पहुँचाने के लिए कांग्रसियां और अकालिया ने आप ही इस करके कोई एफर्ट नहीं किए जो बनते हैं, क्योंकि इन्हों का जो अपना रुझान है वह प्राइवेट माफिया प्रमोट करने के है। मेरी बेनती सुनो, तुसी राजा वड़िंग साहब तुसी कहिंदे केजरीवाल साहब नूं मिलण दा समां मंग रहे हैं, नाले तो सानू समा दे देन राजा वड़िंग साहब आ साडे कोल जिहड़ा पलंदा सबूतां दा वो लै लैण, जो कुछ उन्हां दे कोल है वो सानू दे देन, सिर्फ सिर्फ केजरीवाल साहब नूं मिलण दा इस करके भी तुसी खबर सिर्फ पोलीटिकल स्टेटमेंट्स मीडिया की अटेंशन लैण दे लई, जे तुहाडी कोई बाकी नीयत है असीं तुहाडे मगर चंडीगढ़ दे विच घूम रहे हैं पलंदा चक्की, तुसी दिल्ली जाण दीआं गल्लां कर रहे हैं, असीं पंजाब दे वोटर हैं, पंजाब दे बसिंदे हैं, सानू समा दे दिओ। आ अकाली कांग्रेस माफिया का 15,000 करोड़ के घोटाले का पलंदा ये साडे कोलों लै लो, मंजूर कर लो, इन्हां ते कार्रवाई कर दो, जे तुहानूं लगता कि दिल्ली च कोई लॉ वायलेट हो रहा वो सानू दस दो, तुहानूं जाण दी लोड़ नहीं, असीं उह तुहाडा पजा देंगे, पर साडी पंजाब दे विच तां कर लो, जे तुहाडी गल दे विच कोई सच्चाई है तां दिओ समां, आ तुहानूं पलंदा लैके मिलांगे, इन्हां ते कार्रवाई करो, इन्हां ते परचा दर्ज करो, जे तुहानूं कोई शिकायतकर्ता बनन दे विच डर लगदा तां उह शिकायतकर्ता भी असीं बन जांदे आ उस परचे दे विच उस FIR दे विच, तुसीं समां दिओ, जे तुहानूं लगदा कोई लॉ उत्थे वायलेट हो रहा उह भी सानूं दे दिओ, पर आ पलंदा जिहड़ा पंजाब दे माफिया दा इह साडे कोलों स्वीकारो, सानूं समां जी पंजाब दे विच ही दे दिओ। असी माफिया की सफाई करने की गल करते हैं, जिहड़ी खोखिया की सफाई है जो होर सफाई है वह तो साड़िया बड़िया NGOs बनिया हुई ने एनवायरमेंट फ्रेंडली, वह असी कर लेंगे आप ही, अज पंजाब जो लोड़ है तो माफिया की सफाई करन दी है हर फील्ड दे विचों, चाहे वह माइनिंग माफिया है, चाहे वह ट्रांसपोर्ट माफिया है, चाहे वह कोई जिहड़ा होर वख वख तरह के माफियाज है, वह माफियाज की सफाई करन दी लोड़ है, पर अज पौने 5 साल लंघ जाण दे बावजूद भी हुण भी जिहड़े स्वाद लैण वाले मंत्री है वह भी स्वाद लैण तो पिछे हट गए, उन्होंने भी माफिया के गल नूं हथ नहीं पाया, वह भी सिर्फ सफाई सफूई करके स्वाद लैण लोगों के जिहड़े गलत अंकड़े पेश करके लोगों नूं गलत अंकड़ियां दे नाल ढिड भरन की स्वाद लैण की कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस भी बदली है, तुसी भी इधर आम आदमी पार्टी वाल आ गए हो, क्यों नहीं होता है, मतलब ऐसा सब कुछ कंटिन्यूएशन में क्यों जा रहे हैं? मैं तुहानूं बड़ा क्लीयरली दस चुक्या, इस करके नहीं हो रहा क्योंकि पंजाब दीआं जिन्नीआं वड्डीआं ट्रांसपोर्टां ने जिन्हां दे परमिटां दे विच वाधा होया होया वह वड्डे आगूआं दीआं ट्रांसपोर्टां ने, चाहे वह अकाली दल के वड्डे आगू होण, चाहे वह कांग्रेस के वड्डे आगू होण, तुसीं गुआंढी सूबा हिमाचल देख लो, गुआंढी सूबे हिमाचल दीआं बसां अज भी सरकारी बसां किन्नीआं कामयाब है, पंजाब दे विच इसे करके पंजाब रोडवेज फेल हुई है क्योंकि हर फील्ड दे विच चाहे वह माइनिंग होवे, चाहे वह तुहाडा ट्रांसपोर्ट होवे, चाहे वह बाकी फील्ड होण जिथों भी कोई कमाई हो सकती है, उत्थे सियासी लोगों ने अपने कारोबार शुरू करते पहलां, जदों कारोबार नाल ढिड नहीं भरिया फिर उन्हां कारोबारां नूं नजायज़ कारोबारां दे विच बदल लिया, जिवें कि आ पंजाब दे खजाने नूं किलोमीटरां दे रूप दे विच लुटिया गया, इस करके कार्रवाई नहीं हो रही है क्योंकि जे कार्रवाई होंदी है इहदे विच इन्हां दा पहलां तां अपना मंत्री मंडल दोषी है, अपने वड्डे वड्डे विधायक वड्डे वड्डे मंत्री दोषी है, सो चंगी गल होवेगी कि जे राजा वड़िंग साहब स्वाद लैण कार्रवाई करन, किसे नूं तां करनी पैणी है, इक कर लैण शुरुआत, पर ओपनली ओह प्रेस कॉन्फ्रेंस सारे दे नाम लै रहे, थोड़ी हिम्मत तां दिखाई रहे ने, क्या यह हिम्मत नाम लैण दे नाल पंजाब दा खजाना भरजूगा, क्या यह नाम लैण दे नाल
जिहड़ा ट्रांसपोर्ट माफिया खत्म हो जाएगा, क्या पंजाब का एक एक पैसा नाम लैण दे नाल रिकवर हो जूगा? वो तो कार्रवाई करन दे नाल जिहड़ा होएगा ना, कार्रवाई करन दे नाल ही होएगा। हुण इहदे च राजा वड़िंग साहब की जी कि यह मजबूरी है, क्योंकि सिद्धू साहब भी बार बार लैटर लिख रहे हैं हाईकमांड नूं, हाईकमांड भी कुछ नहीं बोल रही तमाम माफियाज के बारे, इहदा मतलब जिन्ने कांग्रेस के माफियाज है वह सारी पार्टी की मिली भुगत दे नाल चल रहे हैं। इसे करके ना हुण जिहड़ा मैं तुहानूं पहलां कह के हटिया कि चोणां दा वरा आ गया, चोणां दे महीने आ गए, जिहड़ी सारी जिहड़े डायलॉग है वह बदल गए। आ डायलॉग तां हुण पंजाब दे बच्चे बच्चे नूं याद हो गया कि पंजाब दा खजाना खाली है, पंजाब दा खजाना खाली है। तो हुण किसी प्रशांत किशोर वर्गे स्ट्रैटजिस्ट ने यह नवीं स्ट्रैटजी लिख के दी है, उत्ते नवां डायलॉग है कि खजाना भर गया। हुण खजाना रातों रात किवें भर गया? खजाना मंत्री नाल बिठा के, खजाना मंत्री साहब नाल बैठे है। उन्होंने तो खजाना मंत्री ने हाले भी नहीं कहा कि भर गया, उन्होंने हाले भी नहीं कहा कि भर गया। सो ये सिर्फ एक चोण की रणनीति है, ये पर असलियत है कि पंजाब का खजाना सिर्फ खाली नहीं सगो लुट लिया गया। बार बार रख चुके हैं सामने सबूत ने, तुसी आप दस दो कि जो जो आ 15,000 करोड़ रुपया पंजाब का लुट हो रहा, यह चीज़ा तो जो कार्रवाई होगी तो खजाना तो जरा किसी करिश्मे भरना नहीं, करिश्मा इन्हों माफियाज नत्थ पा के होना। चाहे तुम किसी भी फील्ड की गल ले लो, ट्रांसपोर्ट की गल कर लो, माइनिंग की गल कर लो, जिहड़ियां फिगरस पहला असं बोलते सके फिगरस हुण कांग्रेस के कई आगू आप भी बोलते हैं, पर कार्रवाई कोई नहीं करता। सुक्का पक्का फिगरस बोल के ही स्वाद लेना चाहते हैं, कार्रवाई नहीं करते। जो कार्रवाई करती उदो खजाना भर जाएगा। कार्रवाई करनी पैनी है ना, तुम इस तरह करो, मेरी बेनती सुनो, जो थोड़ा लगता है कि सरकार बनने तो बाद इस तरह हो जाता, असि अपनी कंप्लेट इन द फॉर्म ऑफ FIR अज ही लिख के देंदे हैं, वो तुसी अपने को रख लो, वड़िंग साहब नूं कहो के इहदे परचा दर्ज कराण ते अपने नाम ते ना कराण, साडे नाम ते करा देण, कंप्लेन इंडो दे असी बणदे हां। राइट जी, अज अज महीना हो गया जी सरकार नूं, हालांकि अज राजा वड़िंग जी ने क्या 21 दिन दे उन्होंने अपना कारगुजारी पेश कीती, चली सरकार नूं महीना हो गया, किवें देख लो जी कारगुजारी, की सिर्फ अपनी PR कीती है या असल दे विच कोई काम कीता? नहीं, चन्नी सरकार पहला पंजाब दे विच तृणमूल कांग्रेस दी सरकार सीगी जी, ਜਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਲੂ ਯਾਦਵ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਸੀ। नौकरी दे करजा मुक्ति दे फार्म भरे सीगे, ओह सारा रिपोर्ट कार्ड इन्हां जे इन्हां कोलों लोकां ने पौने पांच साल दा रिपोर्ट कार्ड लेना, जिहड़ी इह आ स्ट्रैटजी जिहड़ी आ पंजाब दे विच नहीं चलनी कि पहलां ਤੁਸੀਂ 4.5 साल ਲੁੱਟੋ, ਫਿਰ ਚੋਣਾਂ ਜਾ ਕੇ ਚਿਹਰਾ ਬਦਲੋ, ਫਿਰ ਲੁੱਟੋ। ਪਹਿਲਾਂ ਅਕਾਲੀਆਂ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਫਿਕਸਿੰਗ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਫਿਕਸਿੰਗ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸਪੋਜ਼ ਹੋ ਗਈ, ਹੁਣ ਆ ਚਿਹਰਾ ਬਦਲਣ ਵਾਲੀ ਨਵੀਂ ਨੀਤੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ। ਜਿਵੇਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸੀ ਵੀ ਪਾੜੋ ਅਤੇ ਰਾਜ ਕਰੋ, ਉਵੇਂ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਤੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਬਈ ਲੁੱਟੋ ਅਤੇ ਚਿਹਰਾ ਬਦਲੋ। ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਇੰਨੇ ਵੀ ਬੇਵਕੂਫ ਜਾਂ ਇੰਨੇ ਭੋਲੇ ਨਹੀਂ ਆ, ਇਹ ਨੀਤੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਜੋ ਵਾਅਦੇ ਕਰਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਹੈ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਹ ਮਾਫੀਆ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਾਉਣਾ ਪੈਣਾ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਆਹ ਮਾਫੀਆ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਕਿਤੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹ ਮਾਫੀਆ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸਰਕਾਰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤਾਂ ਕੋਈ ਰਿਵਾਈਵਲ ਦੇ ਚਾਂਸ ਹੈਗੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਫਿਰ ਇਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਲੈ ਜਾਣ ਜਿੱਥੋਂ ਰਿਵਾਈਵਲ ਦੇ ਚਾਂਸ ਵੀ ਨਾ ਰਹਿਣ। केजरीवाल ने बिजली मुफ्त दी है, पानी की जिहड़ी सुविधा वह भी दी जा रही है, लगता है इन्होंने चीजा नूं लैके जो सीएम ने एक्शन लिया, तो पंजाब के सीएम ने कोई कोई उहदा फर्क पऊगा? यह कोई एक्शन नहीं है, पहली गल तां यह सिर्फ चुनावी ऐलान ने, चुनावी ऐलान
चुनावी ऐलान किस करके ने, चुनावी ऐलान इस करके ने कि लोगों के बिजली के बिल पेंडिंग खड़ गए। क्यों खड़े बिल पेंडिंग? बिल पेंडिंग इस करके खड़े क्योंकि बिल दे नहीं होंगे, बिजली इन्नी ज़्यादा महंगी है, बिजली इन्नी ज़्यादा महंगी है इस करके बिल खड़ गए। बिजली इन्नी ज़्यादा महंगी क्यों है? इन्नी महंगी बिजली इस करके है क्योंकि जिहड़ा जिहड़े प्राइवेट एग्रीमेंट कारपोरेट कंपनियों के नाल कीते हुए पंजाब नूं लुट रहे ने, उस करके बिजली पंजाब च इन्नी ज़्यादा महंगी है। हुण की पंजाब च बिजली सस्ती हो गई सिर्फ पिछले बकाए खत्म करन दे नाल? ठीक है, एक बार हुण पंजाब दे विच की बिजली दवा जिहड़ी आ उह सस्ती हो गई? कि वह समस्या खत्म हो गई? समस्या खत्म नहीं हुई, सिर्फ इन्होंने अपना चोणा तक वाला इंतजाम किया कि सानू किसी ना किसी तरह मुड़ के गमराह करके वोटां पै जाण। जेकर असली हल करना तो फिर वह जिहड़ा वादा करके आए थे कि इन्हों रिव्यू करांगे एग्रीमेंट्स नू कार्रवाई करांगे, वो करन। पहला कहिंदे जी सरकार ही कैप्टन साहब की सी, साडी सरकार नहीं सी, सरकार जिवें तृणमूल कांग्रेस की होंदी मैं पहला कहा, हुण तां चन्नी जी की आ गई, हुण सिद्धू साहब की आ गई, हुण कार्रवाई कर देण। असल दे विच जिहड़ी असल समस्या है उहनू खत्म करना पैना, आ सिर्फ चुनावी ऐलानां दे नाल पंजाब दे लोकां दा भला नहीं होणा। केंद्र सरकार ने 3% बढ़ोतरी करती है डीए दे विच सरकारी मुलाजमां दे, केंद्र ने जी किवें देखदे हो जी? ये बड़ा लेटेस्ट फैसला होना अजे, मैं हाँ ये बारे मैं डिटेल पढ़ नहीं सकिया, पढ़ के थोड़ा ये जरूर एक्शन देवे। जी देखो कैप साडा तो पहले ये कहना सीगा कि जिहड़ी पंजाब दे विच कांग्रेस की सरकार चल रही है वह बीजेपी दे नाल मिल के चल रही है, तो जो आम आदमी पार्टी ने उदों पंजाब दे लोकां सामने रखिया सीगा वह अज साबित भी हो गया कि पंजाब दी जिहड़ी कांग्रेस की सरकार है वह बीजेपी नाल मिलकर चल रही है, अच्छ साबित भी हो गया। और जिहड़ी उन्होंने अड पार्टी बनाने दे नाल पंजाब दे विच जो बीजेपी की कंडीशन है, जो बीजेपी की पिंडां दे विच एंट्री बैन है, उहदे ते कोई भोरा असर नहीं पैना कि ना ही कोई कैप्टन साहब ने 4.5 साल के पौने 5 साल कोई ऐसी प्राप्ति की है जिन्हें वो बीजेपी की कंडीशन सुधार देन। उल्टा इस ऐलान के नाल पंजाब के लोगों का गुस्सा होर बहुत ज़्यादा वध्या है कि जिस मुख्यमंत्री कुछ लोग पंजाब के भोले भाले लोग अपना समझ के अपना समझते रहे वो बीजेपी के नाल रलिया होया मिलिया होया निकलिया, इस चीज़ का पंजाब के लोगों को होर ज़्यादा गुस्सा हो। कैप्टन साहब तक किसान लीडर का भी लगातार संपर्क के मसला हल कराऊंगा मैं, तो किसान लीडर भी उस इलेक्शन के हिस्सा होंगे, कोई आम आदमी पार्टी भी सोचिए किसान लीडर के नाल संपर्क करने का भी इलेक्शन उन्होंने लड़ाया जाए? देखो ये कैप्टन साहब का दावा है कि वो किसान लीडर के संपर्क के विच ने, कैप्टन साहब के दावे किन्ने सच होंगे है ये तुसीं चंगी तरह बाकी आम आदमी पार्टी भी सोचिए किसान लीडर नहीं। आम आदमी पार्टी किसान संघर्ष के पहले दिन तो अपनी लड़ाई लड़ रही है और सारे जिहड़े किसान संघर्ष लड़न वाले आगू है जां सारियां टीमां उन्हां नूं पता कि असीं जो साडा बनदा रोल है उसी अदा कर रहे हैं। धन्यवाद जी।